وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ ونسخ الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلق والعبد عبد وهو الله رؤوف رحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين انتہائی واجب الاحترام قابل صد تکریم و تعظیم حضرات سامعین کرام بزرگان دین اسلام جوش اور جذبے والا دین اور مذہب نہیں ہے بلکہ اسلام کے جتنے بھی احکامات ہیں ان کا تعلق کرنے سے ہو یا ان کا تعلق نہ کرنے سے ہو سارے کے سارے مکمل احکامات عقل اور شعور کے مطابق آپ کوئی کام کرنا چاہیں آپ اس کو سمجھنا چاہیں تو آپ سمجھ جائیں گے کسی کام سے آپ کو منع کیا گیا ہے تو آپ یہ دیکھنا چاہیں کہ اس کے اندر ممانعت کیوں ہے تو آپ کو پتہ چل جائے گا اگر آپ قرآن کا مطالعہ کریں تو اللہ تعالیٰ جا بجا مومنین کی صفات بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں ایک مقام پر فرمایا والذین اذا ذکروا بآیات ربهم لم يخروا علیها صما وعمیانا کہ مومن کی صفات یہ ہیں مومنین کے اوصاف یہ ہیں کہ جب ان کے سامنے ان کے رب کی آیات پڑھی جاتی ہیں تو اندھے اور نابینا بن کر اوپر گرتے نہیں بلکہ سوچتے ہیں سمجھتے ہیں پرکھتے ہیں پھر اس کے بعد جا کر ان کے اوپر عمل کرتے ہیں لم یخروا علیہا صما وعمیانا کہ نہ اندھے بنتے ہیں نہ نابینا بنتے ہیں اور نہ ہی بہرے اور گونگے بنتے ہیں آج اگر مسلمانوں کی زندگی کا مطالعہ کریں تو یہ بات پتہ چلتی ہے کہ آج سب سے زیادہ جوش اور جذبہ مسلمانوں کے اندر ہے ان کے جوش اور ان کے جذبے کو اگر دیکھنا ہو اگر پرکھنا ہو تو آپ اس بات سے اندازہ لگا لیں کہ اگر کہیں شرک ہو رہا ہے اگر کہیں لوگ بتوں اور قبروں کے آگے گرے ہوئے اور جھکے ہوئے ہیں ان سے اپنی دعائیں اور مرادیں مانگ رہے ہیں تو مسلمان ان کو کافر کہیں گے مسلمان ان کو مشرک کہیں گے مسلمان ان کو ہندو اور سکھ کہیں گے لیکن اپنی حالت کیا ہے کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی توفیق نہیں
उसके सामने सर्बसजूद होने की तौफीक नहीं है। अल्लाह के नबी के साथ प्यार कितना है? इतना प्यार कि उनकी आज़मत उनकी हुरमत के ऊपर कटने को मरने को हर वक्त मुसलमान तैयार है, लेकिन दूसरी तरफ आलम यह है कि दाढ़ी रखने को तैयार नहीं, सर पे टोपी रखने को तैयार नहीं है, शलवार टखनों से ऊपर रखने को मुसलमान तैयार नहीं है। क़ुरान से मोहब्बत का आलम यह है कि अगर छोटा सा टुकड़ा बाजार या ज़मीन के ऊपर गिरा हुआ हो तो मुसलमान उसको उठाएगा, उसको चूमेगा, उसको साफ़ करेगा, उसको बुलंद और ऊपर जगह पर रखेगा, लेकिन अपना आलम यह है कि 60-70 साल तवील अरसा ज़िंदगी का बीत चुका है, एक दफ़ा भी कुरान पढ़ना नसीब ना हुआ। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मुसलमान ख़ास करके आज का मुसलमान बड़ा जोशीला है, बड़ा जज्बे वाला है। याद रखना, जोश और जज्बा इस चीज़ की कोई हैसियत नहीं है। इसकी मिसाल एक आंधी की तरह है, आंधी आए चीज़ों को उलटती है, पलटती है, इधर की चीज़ें उधर, उधर की इधर, आंधी गई तो कोई ख़ास लोगों का फ़ायदा नहीं करके गई। कुरान हदीस हमें इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते। अगर आप अहादीस का मुताला करें तो आपको पता चलेगा कि अल्लाह को और उसके रसूल को जोश और जज्बा पसंद नहीं है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, अहब्बुल आमाल इलल्लाहि अदवमुहा व इन क़ल्ला, अल्लाह के नज़दीक सबसे महबूब और पसंदीदा अमल वो है जिसमें दवाम हो, जिसमें इस्तिमरार हो, जिसमें हमेशगी हो। अगर कोई शख्स जोश में आके, अगर कोई शख्स जज्बे में आके कहे कि मैं आज से कुरान की तिलावत शुरू करता हूँ, आज 5 पारे पढ़े, कल भी 5, उससे अगले दिन भी 5, आगे जाकर खत, और दूसरा शख्स क्या है, उसके अंदर इतना जोश नहीं है, इतना जज्बा नहीं है, वो हर रोज़ का 1 रुकू पढ़ता, वो हर रोज़ का सिर्फ 2 रुकू पढ़ता है, हर रोज़ वो तिलावत को सिर्फ 10 मिनट देता है, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये जो हर रोज़ तिलावत करने वाला है अल्लाह को ये ज़्यादा महबूब और ज़्यादा पसंदीदा है। रमज़ान का आगाज़ है, रमज़ान की इब्तिदा है, मुसलमानों में बड़ा जोश है, बड़ा जज्बा है, मसाजिद भरी हुई है, तरावीह के अंदर मसाजिद भरी हुई हैं, तमाम नमाजों के अंदर मसाजिद भरी हुई हैं, सरों पे टोपियां नज़र आ रही हैं, अक्सर भाई दाढ़ी रखते हुए नज़र आएंगे, लेकिन जो ही रमज़ान गुजरेगा बिल्कुल हम दोबारा उसी हालत और उसी कैफियत में आ जाएंगे, सर से टोपी गायब, चेहरे से दाढ़ी गायब, मसाजिद फिर खाली हो जाएंगी, एक इमाम साहब होंगे और एक पीछे मुअज्जिन और 2-4 और अशख़ास साथ होंगे, नौजवान तबका फिर जहां से आया था वहीं पर चला जाएगा। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हमारे मुआशरे के अंदर मुसलमानों के अंदर जोश और जज्बा बहुत है। याद रखना, जोश और जज्बे की मिसाल एक तेज़ बारिश की सी है, 10-15 मिनट के लिए तेज़ रफ्तार में बारिश हो तो वो पत्थरों को वो कंकरों को कुछ भी नहीं कहती, लेकिन अगर एक एक कतरा मुसलसल टपकता रहे तो वो चट्टान के अंदर भी सुराख कर सकते। एक एक कतरा अगर मुसलसल गिरता रहे तो वो चट्टान के अंदर भी सुराख करने की ताकत और इस्तेआत रखता है। रमज़ान का आगाज़ है, आज से हम अपने आप से और अल्लाह की ज़ात से आहद करते हैं, वादा करते हैं कि जैसे पिछले रमज़ान गुज़रे या जैसे पहले ज़िंदगी गुज़री है बेखबरी के अंदर,
बाद लोगों की ज़िंदगी तो बिल्कुल बेखबरी के अंदर गुजरी कि उनके लिए रमज़ान और दीगर 11 माह एक जैसे हैं, और बाज़ लोग जोश और जज्बे के साथ रमज़ान गुजारते हैं कि तरावी भी पढ़ेंगे, 5 नमाज़ें भी पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत भी होगी, सर पर टोपी भी होगी, लेकिन जो ही ईद गुजरी उनकी ज़िंदगी दोबारा सिफर पे चली जाती है। तो आज से हम अपने आप से आहद करें, आज से हम अपने आप से वादा करें, खुदा को गवाह बनाकर वादा करते हैं कि हम ये रमज़ान और इसके बाद ज़िंदगी में जितने रमज़ान और जितनी ज़िंदगी बाकी है ना तो बेशऊरी में गुजारेंगे और ना ही जोश और जज्बे में गुजारें। अब रही ये बात कि हम रमज़ान को ना तो बेखबरी में गुजारना चाहते हैं और ना ही जोश और जज्बे से गुजारना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें क्या कुछ करना पड़ेगा, किन बातों से, किन चीज़ों से, किन आमाल से हमारा रमज़ान कीमती बन सकता है। तो मुख्तसर वक्त के अंदर मैं सिर्फ़ चंद एक चीज़ें आप हजरात के सामने रखना चाहता हूँ कि जिनके ऊपर अगर हम अमल कर लें तो हमारा रमज़ान अगर 100% ना भी हो तो हमारे 100 में से 90 नंबर ज़रूर आ सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है कि हम गुनाहों से बचें। करने को तो बहुत से काम हैं लेकिन बचने के लिए सिर्फ एक चीज़ ज़रूरी है कि हम अपने आप को गुनाहों से बचा कर रखें। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, मल्लम यदा कौल ज़ूर वल अमल बी, जो शख्स झूठ बोलना ना छोड़े और ना ही झूठ सुनना छोड़े, तो आगे क्या इरशाद फरमाया फ़लैसा लिल्लाहि हाजतुन फ़ी अन यदअ ताअमहु व शराबा, अल्लाह को इसके भूखे और प्यासे रहने की कोई ज़रूरत नहीं है, अल्लाह को इसके भूखे और प्यासे रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ये बात तो हम अपनी अक़ल से सोच सकते हैं, इस नतीजे पर तो हम पहुंच सकते हैं कि जब हमने रोज़े के अंदर वो चीज़ें छोड़ दी जो आम हालात के अंदर जायज़ थीं, जो हलाल थी, खाना हलाल है, हलाल खाना अगर आप खाते हैं तो आप 24 घंटे खा सकते हैं, अगर आप हलाल पानी पीना चाहते हैं, हलाल कोई भी मशरूब है आपके लिए हलाल है, आप पी सकते हैं, जब हमने अल्लाह के कहने के ऊपर खाना छोड़ दिया है 11-12 घंटों के लिए, उसके कहने पर पीना छोड़ दिया है, तो फिर हमें क्या है कि हम उसके कहने पे झूठ क्यों नहीं छोड़, वो झूठ तो कभी भी हलाल नहीं था, हम गलत बयानी क्यों नहीं छोड़, हम हसद क्यों नहीं छोड़, कीना और बुग्स क्यों नहीं छोड़ रहे, हमारे दिलों के अंदर से नफ़रत और कुदूरत क्यों नहीं निकल रही। खाना तो हमने छोड़ दिया, पीना तो हमने छोड़ दिया, जो आम हालात के अंदर हमारे लिए जायज़ था, हमारे लिए हलाल था, तो ये चीज़ें तो कभी भी हलाल नहीं थी। हराम कमाना, झूठी कसम उठाना, रिश्वत, सूद, ये तो किसी भी हालत के अंदर किसी भी शख्स के लिए ये हलाल और जायज़ नहीं है। तो फिर हमने उसके कहने के ऊपर हलाल चीज़ें तो छोड़ दी, तो हराम छोड़ने पर हम तैयार और आमादा क्यों नहीं। तो सबसे पहली बात, सबसे ज़रूरी और अहम बात जो हमारे रमज़ान के अंदर जिसकी बहुत अहमियत और ज़रूरत है कि हम सबसे पहले उन कामों को छोड़ दें कि जिनकी अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से ममानियत है, जो काम करना हमारे लिए हलाल नहीं है, हमारा रमज़ान बहुत कीमती बन जाएगा। याद रखना, अगर इबादात के अंदर कमी रही, तिलावत अगर हम पूरी ना कर पाए, रोज़ों के अंदर अगर कोई कमी आ गई, नमाज़ों के अंदर अगर अवकात आगे पीछे हो गए, लेकिन अगर हम गुनाहों से बचे रहे, तो याद रखना हमारा रमज़ान बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही कीमती होगा। लेकिन अगर गुनाह चलते रहे, बदनज़री होती रही, झूठ बोलते रहे, हसद, कीना, बुग्स, कुदूरत ये हमारे दिलों के अंदर पैदा होते रहे, हमारी इबादात बहुत हैं,
नवाफिल हमने इतने पढ़े कि सजदा कर कर के मेहराब पड़ गया, सारी रात खड़े रहे, दिन भर रोज़े से रहे, ख़र्च इतना किया कि पूरे महल्ले और इलाके के अंदर कोई शख्स भी गरीब ना हुआ। लेकिन हम गुनाहों से ना बचे तो अल्लाह ताला से डर लगता है कि ये सारे के सारे अमाल किसी काले कपड़े के अंदर लपेट कर हमारे मुंह पे मार दिए जाए। क्योंकि अल्लाह के नबी ने ख़ुद फरमाया فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَةٌ فِي أَنْ يَدَعَ طَعَامَهُ وَشَرَابًا, अगर तुम गुनाहों से नहीं बचते तो अल्लाह को तुम्हारे भूखे और प्यासे रहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अल्लाह को हमारे भूखे और प्यासे रहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप ज़रा कुरान पढ़ें, आप ज़रा अहादीस का मुताला करें, आप ज़रा दीन को समझें। दीन सिर्फ मानने का नाम है, दीन सिर्फ इताअत का नाम है। मीना आज भी है, अराफात आज भी है। अगर कोई शख्स हज के अय्याम के अंदर जाकर हज ना करे और आज जाकर हज करना चाहे और कहे कि उन अय्याम के अंदर रश बहुत होता है, अभी जाकर मैं खुशू और खुजू और बहुत मेहनत के साथ मैं अभी जाकर हज करूँगा, तो आप ख़ुद फ़ैसला कर सकते हैं कि उसको एक पैसे का भी सवाब नहीं होगा। बड़ी ईद के मौके पर अगर कोई शख्स कुर्बानी ना कर पाया कि महंगाई बहुत थी, मौका नहीं मिला, मैं सफ़र में था, कुर्बानी नहीं कर पाया, आज अगर वो जानवर ख़रीद कर कुर्बान करना चाहे, सदक़े का अजर तो मिल सकता है लेकिन कुर्बानी की फ़र्जियत उसके सर के ऊपर बाकी रहेगी। फजर की नमाज़ दो रखते हैं, अगर कोई शख्स दो की बजाय चार पढ़ना चाहे और कहे कि मैं नमाज ज़्यादा पढ़ूंगा ताकि मुझे अजर और सवाब ज़्यादा मिले, तो आप ख़ुद फ़ैसला कर सकते हैं कि उसको किसी भी चीज़ का अजर नहीं मिलेगा। इससे पता चलता है कि दीन सिर्फ मानने का नाम है। जब अल्लाह और उसके रसूल ने कह दिया कि यूं करो, अब वो करना अजर होगा। जब कह दिया ना करो और अब ना करना अजर होगा। फजर के वक्त कह दिया कि खाना पीना बंद, अब खाना पीना छोड़ना इबादत। मगरिब के वक्त कह दिया कि अब खाओ, अब खाना इबादत है। कोई शख्स मगरिब के वक्त ना खाए, कोई शख्स मगरिब के वक्त ना खाए, दो चार मिनट लेट करे सिर्फ इसलिए ताकि मुझे अजर ज़्यादा मिले, तो उसको अजर की बजाय वो शख्स मुजरिम और गुनाहगार ठहरेगा। क्यों? अब हुक्म आ गया था खाने का, फजर के वक्त हुक्म था ना खाने का। तो जब ना खाने का हुक्म था तो उस वक़्त ना खाना इबादत, जब खाने का हुक्म है उस वक्त खाना इबादत। इससे पता चला कि शरीयत नाम सिर्फ दो चीज़ों का है, कि जिस वक्त कहा जाए उस वक्त करना इबादत, जिस वक्त रोका जाए मना किया जाए उस वक्त रुक जाना और मना हो जाना इबादत। तो रमज़ान को हम कीमती बना सकते हैं। सबसे पहला और सबसे ज़रूरी उसूल ये है कि हम अपने आप को गुनाहों से बचा कर रखें, हम अपने आप को गुनाहों से बचा कर रखें। ये तो ना करने की चीज़ है। अब हमने करने कौन कौन से आमाल हैं, उनमें से सबसे पहले और ज़रूरी चीज़ हम अपनी नीयतों को दुरुस्त करें। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया इन्नमल आमालु बिन्नियात, तमाम के तमाम आमाल का दौर मदार नीयतों पर है। अगर तुम्हारी नीयत दुरुस्त है, तुम्हारा छोटा सा अमल भी है अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ा मकाम पा जाएगा। और अगर तुम्हारी नीयत दुरुस्त नहीं है, अगर तुम्हारी नीयत दुरुस्त नहीं है, तुम्हारा बड़े से बड़ा अमल भी काबिले कबूल ना होगा। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कल क़यामत वाले दिन तीन लोग सबसे पहले जहन्नम में डाले जाएंगे, या आप यूं समझ लें तीन लोग ऐसे हैं जिनको ईंधन बना के डाला जाएगा। तीन लोग ऐसे हैं जिनको ईंधन बनाकर जहन्नम में डाला जाएगा। काफिर, मुनाफिक, मुशरिक, ये सारे के सारे जहन्नम में जाएंगे सज़ा पाने के लिए। लेकिन जिन लोगों को ईंधन बनाकर डाला जाएगा वो काफिर नहीं है, वो मुनाफिक नहीं है, वो मुशरिक और हिंदू नहीं है। वो तीन लोग हैं। कौन से तीन लोग? नंबर एक,
عالم، نمبر دو سخی، نمبر تین شہید۔ تینوں بڑی شخصیات ہیں۔ علم کی فضیلت کیا ہے؟ آپ سنتے رہتے ہیں کہ ایک عالم کل قیامت والے دن 70 لوگوں کی بخشش کا سبب اور باعث بنے گا، اور ایک شہید ابھی ایک قطرہ اس کا خون کا زمین پہ نہیں گرتا، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ اور سخی کے بارے میں تو آپ سنتے ہی رہتے ہیں، اتنے بڑے بڑے تین عمل ہیں، لیکن آپ نے فرمایا کل قیامت والے دن ان کو سب سے پہلے بلایا جائے گا۔ عالم کو اللہ تعالیٰ کھڑا کریں گے اور پوچھیں گے دنیا میں کیا کیا، وہ کہے گا یا اللہ علم حاصل کیا، کیوں؟ تیری رضا کی خاطر۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے علم حاصل کیا تھا اپنی واہ واہ کے لیے، تو نے علم حاصل کیا تھا کہ لوگ میرے آگے پیچھے گھومیں، تو نے علم حاصل کیا تھا کہ لوگ تیرے جوتے اٹھائیں، تو نے علم حاصل کیا تھا کہ میرے نام کے ساتھ بڑے بڑے القاب لکھے جائیں۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے وہ سارے کا سارا تجھے مل چکا، آج کے دن ہمارے پاس تیرے لیے کچھ بھی نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ شہید کو بلائیں گے، اس سے پوچھیں گے کہ جان دی ہے کیوں، وہ کہے گا یا اللہ تیرے دین کی خاطر۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے اپنی جان اس لیے پیش کی تھی کہ تاکہ تجھے لوگ شجاع کہیں، لوگ تجھے بہادر کہیں، لوگ تجھے شہید کہیں، تیرے نام کی تختیاں لگی ہوں، تاریخ کے اندر تیرا نام یاد رکھا جائے۔ یہ سارے کا سارا تجھے مل چکا، تجھے شجاع بھی کہا گیا ہے، تاریخ نے تجھے بہادر بھی لکھا ہے، تیرے نام کے ساتھ بڑے بڑے القابات تھے، آج کے دن ہمارے پاس تیرے لیے کچھ بھی نہیں۔ سخی کو بلایا جائے گا، اللہ تعالیٰ اسے سوال کریں گے تو نے مال خرچ کیا کیوں، وہ کہے گا کہ یا اللہ تیری رضا کی خاطر، تیرے غریب بندے تھے ان کے اوپر میں خرچ کرتا رہا۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تو جھوٹ بولتا ہے، تو نے میری رضا کی خاطر خرچ نہیں کیا تھا، تو نے خرچ صرف اس لیے کیا تھا کہ تاکہ لوگ تجھے سخی کہیں، تاکہ لوگ تجھے اپنے زمانے کا حاتم طائی کہیں۔ وہ سارے کا سارا تجھے مل چکا، آج کے دن ہمارے پاس تیرے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیں گے ان تینوں کو پکڑا جائے اور اوندے منہ جا کر جہنم میں گرا دیا جائے۔ اتنے بڑے بڑے تین عمل ہیں، لیکن تین شخصوں کو جہنم میں ڈالا گیا ہے ایندھن بنا کر، سزا کے لیے نہیں۔ سزا کے لیے تو ابھی کافر جائیں گے، سزا کے لیے تو ابھی منافق جائیں گے، ابھی مشرق جائیں گے۔ اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ ان کو ایندھن بنا کر ڈالا گیا ہے، ان کی وجہ سے اللہ جہنم کی آگ کو بھڑکائیں گے۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں، اس سے آپ سوچ سکتے ہیں کہ نیتوں کا کردار ہمارے اعمال کے اندر کس قدر زیادہ ہے۔ اگر ہماری نیتیں درست ہوئیں تو چھوٹے سا چھوٹا عمل بھی ہماری بخشش کا ذریعہ اور سبب بن سکتا ہے، اور اگر نیتوں میں کھوٹ ہوا، اگر نیتوں میں خرابی ہوئی، تو شہادت جیسا عظیم عمل بھی ہماری نجات کے لیے کافی نہ ہوگا۔ تو سب سے پہلے جو چیز لازم اور ضروری ہے، گناہوں سے بچنے کے بعد ہم اپنی نیتوں کو درست کریں۔ دوسری چیز، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا جو مسلمان اپنی زندگی کے اندر 140 دن ایسے لے کر آئے، 40 دن ایسے لے کر آئے کہ اس کی تکبیر اولی فوت نہ ہوئی ہو، تو آپ نے فرمایا اس کو دو پروانے مل سکتے ہیں۔ نمبر ایک، نفاق سے یہ شخص بری رہے گا موت تک، نمبر دو، جہنم سے برات کا اعلان اس کے لیے کر دیا جائے گا۔ صرف 40 دن 5-5 نمازیں آپ نے تکبیر اولی کے ساتھ پڑھنی ہے۔ عام حالات کے اندر یہ تھوڑا مشکل نظر آتا ہے، عام حالات کے اندر یہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے کہ 40 دن 5 نمازیں تکبیر اولی کے ساتھ پڑھی جائیں، لیکن رمضان کے اندر قدرے آسان ہو جاتا ہے، کیونکہ عام حالات کے اندر 2 نمازیں تھوڑی زیادہ مشکل ہے، مشکل تو نہیں کہنا چاہیے، لیکن 2 نمازوں کے اندر مسلمان تھوڑے مصروف اور مشغول ہوتے ہیں، ایک فجر اور ایک عشاء۔
फजर में नींद का गलबा, इशा के अंदर मसरूफियात बहुत ज़्यादा होती हैं, लेकिन रमज़ान की बरकत से इन दोनों लम्हात के अंदर हम फारिग होते हैं। फजर की नमाज़ के लिए तो हम वैसे ही उठे हुए होते हैं और इशा के वक्त तमाम लोग अपने अपने मसरूफियात से तकरीबन फारिग हो चुके होते हैं। तो ये दो नमाज़ें थोड़ी मुश्किल होती हैं, लेकिन रमज़ान के अंदर ये दोनों भी आसान हो जाती हैं। तो कम अज़ कम ज़िंदगी के अंदर हमारे पास एक चिल्ला और एक 40 दिन ऐसे होने चाहिए कि हमारी कोई भी नमाज तकबीरे उला के बगैर ना हो। अजर छोटा नहीं है, अजर छोटा नहीं है, सवाब थोड़ा नहीं है, बहुत बड़ा आपने सवाब का हुक्म दिया। आपने फरमाया दो परवाने मिलेंगे, नंबर एक जहन्नम में ये शख्स नहीं जाएगा, नंबर दो मुनाफिक होकर ये शख्स नहीं मरेगा। और आज हम जिन हालात से गुज़र रहे हैं, कभी हम कोई ऐसा लफ्ज़ बोल देते हैं कि हमारा ईमान ख़त्म हो जाता है, कभी कोई ऐसा काम कर देते हैं कि हमारा ईमान मशकूक हो जाता है। अगर हम ये एक चिल्ला अपनी ज़िंदगी के अंदर कामिल और मुकम्मल ऐसा रखें कि हमारी तकबीर उला फौत ना हो, तो अल्लाह के नबी ने बड़े खूबसूरत नतीजा इसका इरशाद फरमाया, फरमाया कि इस शख्स को दो परवाने मिलेंगे, एक तो ये शख्स जहन्नम से बच जाएगा, दूसरा ये शख्स कभी भी मुनाफिक नहीं होगा। तो अभी रमज़ान का आगाज़ है, अभी रमज़ान की इब्तिदा है, अभी से हम अपना चिल्ला शुरू करें। 30 दिन तो यहाँ हो जाएंगे, आगे 10 दिन बाकी रह जाएंगे। थोड़ी सी मेहनत, थोड़ी सी कोशिश, थोड़ी सी हिम्मत करेंगे तो उन 10 दिनों के अंदर भी अल्लाह हमारी मदद करेगा। अगर किसी शख्स के पास पहले कोई ऐसा चिल्ला और 40 दिन है कि उसकी तकबीर उला फौत नहीं हुई, तो वो मज़ीद मेहनत करे, कोशिश करे। अगर किसी के पास भी नहीं है, तो अभी आपके पास हिम्मत, अभी आपके पास ताकत है, शायद ये रमज़ान फिर नसीब हो या ना हो, पता नहीं ज़िंदगी फिर मोहलत देती है कि नहीं देती। हम इन लम्हात को कीमती बनाएं, इनको गनीमत जानें, और आप ज़िंदगी के अंदर 40 दिन ऐसे ज़रूर रखें कि आपकी तकबीर उला फौत ना हो। ये दूसरा काम था करने का। तीसरा काम, अपनी सबका ज़िंदगी के ऊपर अल्लाह ताला से गुनाहों की मुआफ़ी मांगी। या अल्लाह, जो कुछ हुआ सो हुआ, तू बड़ा रहीम है, तू बड़ा करीम है, तू मुआफ़ कर, वो मुआफ़ करेगा। माँ नाराज़ हो जाए तो मनाने जाएँ तो वो थोड़ी सी मिन्नतें करवाती है, बाप नाराज़ हो जाए, भाई नाराज़ हो जाए, उस्ताद और दोस्त नाराज़ हो जाए, आप उनको मनाने जाएँ तो वो मिन्नतें करवाते हैं, वो दरवाज़ा नहीं खोलते, वो सर नहीं उठाते, वो बात का जवाब नहीं देते। लेकिन अल्लाह की ज़ात बड़ी रहीम है, अल्लाह की ज़ात बड़ी करीम है, आप एक दफ़ा उससे कहें कि या अल्लाह मेरी तौबा मुझे मुआफ़ फरमा दे, अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं सारे के सारे गुनाह पिछले मुआफ़ कर देते, मुझे कोई भी पूछने वाला नहीं, मुझे कोई भी पूछने वाला नहीं है। एक दफ़ा अल्लाह ताला से सच्चे दिल से तौबा करें, अगर तौबा टूट जाए तो कोई बात नहीं, फिर चले जाओ, वो फिर मुआफ़ करेगा। एक हदीसे कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरा एक बंदा एक दिन के अंदर 100 दफ़ा मुझसे मुआफ़ी मांगे और 100 दफ़ा अपनी मुआफ़ी तोड़कर आ जाए, तो 100वीं बार मैं उसको उसी तरह दिल से मुआफ़ करूँगा जिस तरह मैंने पहली बार उसको मुआफ़ किया था। कभी भी ये ताना नहीं सुनोगे कि फिर आ गए, कभी भी ये ताना मेरी तरफ़ से नहीं सुनोगे कि फिर आ गए हो। फिर तो उसको अपने बंदों से प्यार ही बहुत, उसको अपने बंदों से प्यार ही बहुत है। और आज के हालात को देख के लग रहा है कि अल्लाह ताला हमसे रूठ चुका है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया था, या अल्लाह जब तू बंदों से नाराज़ होता है तो हमें पता चल सकता है कि तू अपने बंदों से नाराज़ है। अल्लाह ने फरमाया हाँ मूसा, मेरे नाराज़ होने की 3 अलामतें हैं, मेरे नाराज़ होने की 3 निशानियाँ, जब तुम ये 3 अलामतें देख लो तो समझ लेना मैं अपने बंदों से नाराज़ हो चुका हूँ, फिर मुझे मनाने की कोशिश करना। नंबर एक, जब मैं अपने बंदों से नाराज़ होता हूँ तो मैं पैसा बखीलों को दे देता,
जब मैं अपने बंदों से नाराज़ होता हूँ तो मैं पैसा बखीलों को दे देता हूँ। और अपने मुल्क और अपने मुआशरे में अगर हम देखें तो लगता है कि पैसा बखीलों के पास है, वगरना हमारे पास इतना पैसा है कि लोग सदका खैरात छोड़कर अगर सिर्फ अपनी फ़र्ज़ी ज़कात अदा करना शुरू कर दें तो पूरे मुल्क के अंदर आपको कोई गरीब नहीं मिलेगा। लेकिन गुर्बत बढ़ती जा रही, वजह क्या कि पैसा बखीलों के पास है, पैसा उनके पास है जो ज़कात अदा नहीं करते। अरबों और खरबों के मालिक, अरबों और खरबों के मालिक हैं, जब ज़कात की बात की जाती है तो सिर्फ एक छोटा सा जुमला बोल देते हैं कि हमने राशन बांट दिया था। कोई तो ये कह देता है कि हमने अपने छोटे भाई को कारोबार डाल के दे दिया है। क्या ज़कात का कहा गया? पैसा इतना ज़्यादा कि अगर हम सिर्फ ईमानदारी के साथ पूरा हिसाब करके ज़कात अदा करें तो गुर्बत हमारे मुल्क से ख़त्म हो सकती है, लेकिन पैसा बखीलों के पास है। इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला नाराज़ हो चुका है। दूसरी बात, दूसरी अलामत अल्लाह ताला के नाराज़ होने की, अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा जब मैं बंदों से नाराज़ होता हूँ तो हुकूमत बेवकूफ़ों को दे देता हूँ, हुकूमत बेवकूफ़ों को दे देता हूँ, जो हुकूमत के लायक नहीं है, जो हुकूमत के अहल नहीं है, जो हुकूमत कर नहीं सकते मैं हुकूमत उनके हवाले करता हूँ, जो हुकूमत के लायक और अहल हैं या तो मैं उनको उठा लेता हूँ अपने पास बुला लेता हूँ या उनको मैं ऐसी जगह कर देता हूँ कि उनकी तरफ किसी की नज़र भी नहीं जाती। ये दूसरी अलामत, ये दूसरी निशानी भी गालिबन मेरे मुआशरे के अंदर पूरी हो चुकी है। और तीसरी बात, ऐ मूसा जब मैं बंदों से नाराज़ होता हूँ तो मैं बारिशें बेमौसमी करता, जब मैं बंदों से नाराज़ होता हूँ ना तो मैं बारिशें बेमौसमी करता हूँ। बारिश की ज़रूरत नहीं है, फसल पकी हुई है, गंदम कटी पड़ी है, लेकिन आप ज़रा जनूबी पंजाब के हालात तो देखें, आप ज़रा जनूबी पंजाब को उठाकर तो देखें वहाँ पर बारिशों ने क्या हालात किए हैं। बारिश तो बारिश रही, ओले बर्फ़ इसने जिस कदर फसलों को तबाह किया और फसलों को नुकसान किया, आपकी सोच होगी, आपकी फ़िक्र होगी। और उससे भी बढ़कर गुज़िश्ता अय्याम के अंदर आने वाला जलजला, ये सारी की सारी बातें, ये सारी की सारी चीज़ें तुम्हारे दरवाजे के ऊपर दस्तक दे रही हैं कि अल्लाह नाराज़ हो चुका है उसको मनाने की कोशिश करो, अल्लाह नाराज़ हो चुका है उसको मनाने की मेहनत करो और कोशिश करो। जो ज़िंदगी पहले गुजर चुकी है, जो ज़िंदगी पहले गुजर चुकी है, सो गुजर चुकी है, आप अल्लाह ताला से मुआफ़ करें, वो मुआफ़ करने में देर नहीं लगाएगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर बारिश नहीं हो रही, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम सब को, मर्द औरत बच्चे बूढ़े बीमार तंदुरुस्त सब को लेकर एक मैदान के अंदर चले गए और जाकर अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह तेरी मखलूक तकलीफ़ में है, तेरी मखलूक मुसीबत में है, बारिश तो बरसा दे। हज़रत मूसा बारिश की दुआ कर रहे हैं, धूप और तेज़ हो गई है, धूप और तेज़ हो गई है। हज़रत मूसा ने कहा कि या अल्लाह ये क्या बात है, मैं तो बारिश की दुआ कर रहा हूँ और ये तो धूप बढ़ती जा रही है। अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा इस मजलिस के अंदर एक शख्स ऐसा है कि 40 साल से वो मुसलसल मेरी नाफरमानी कर रहा है, उसने एक अमल भी ऐसा नहीं किया जो मुझे राज़ी करने वाला हो, जब तक वो इस मजलिस में होगा मैं बारिश नहीं बरसा। हज़रत मूसा ने ऐलान किया कि अल्लाह की तरफ से जवाब ये आया। अब वो जो नाफरमान शख्स था वो तो जानता है, वो तो जानता है कि मेरी ज़िंदगी कैसे गुजरी है। अब आप देखें, उसने मुआफ़ी मांगी है, दिल से नहीं मांगी, दिल से नहीं मांगी, सिर्फ़ अपनी इज़्ज़त बचाना चाहता है। अगर मैं खड़ा हुआ तो लोग मुझे लान तान करेंगे, लोग मेरे ऊपर थूकेंगे, लोग मेरे ऊपर थूकेंगे, मुझे लान तान करेंगे। अब उसने सर झुकाया, उसने सर झुकाया और कहने लगा, या अल्लाह एक दफ़ा तो मुआफ़ कर दे, या अल्लाह तू एक दफ़ा तो मुआफ़ कर दे। अभी सिर्फ उसने ये बोल बोला था, धूप ख़त्म, बारिश, हवा, बारिश मुसलसल बरसने लगी। हज़रत मूसा ने फिर हाथ उठाया, या अल्लाह ये क्या बात है, अभी अभी थोड़ी देर पहले तो आपने कहा था कि एक शख्स इस मजलिस के अंदर है, जब तक वो होगा मैं बारिश नहीं बरसाऊंगा। कोई शख्स उठा तो नहीं है,
कोई शख्स ज्ञात नहीं है तो फिर ये हालात बदले कैसे, फिर ये फैसला बदला कैसे है। अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा, ऐ मूसा पहले जिसकी वजह से बारिश नहीं हो रही थी अब उसी की वजह से मैंने कर दी। ऐ मूसा पहले जिसकी वजह से बारिश रुकी हुई थी ना आज उसी की वजह से मैंने बारिश कर दी है। उसने हमारे साथ दोस्ती का हाथ बढ़ाया, हमने लब्बैक कह दिए। उसने दोस्ती का हाथ बढ़ाया, हमने फौरन लब्बैक कह दिया, हमने बारिश बरसा दिया है। तो अल्लाह हज़रत मूसा कहने लगे या अल्लाह, हज़रत मूसा कहने लगे या अल्लाह उसका नाम क्या है, वो शख्स कौन है, उसका नाम क्या है, वो शख्स कौन है, ज़रा उसका पता तो बतलाइए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा, अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा जब मेरी और उसकी दोस्ती नहीं थी 40 साल तक मैंने उसका नाम ओपन नहीं किया, अब तो हमारी दोस्ती बन गई है मूसा, अब तो हमारी दोस्ती बन गई है। उससे ज़्यादा रहीम और करीम कहाँ से लेकर आओगे, उससे ज़्यादा रहीम और करीम कहाँ से लेकर आओगे। दोनों हालात एक साथ आ गए हैं। इन हालात से पता चल रहा है कि अल्लाह ताला हमसे नाराज़ हो चुका है, रूठ चुका है। आप अपने मुल्की हालात देखें, आप अपने मुआशी हालात देखें, आप गरीब की ज़िंदगी देखें कि वो बेचारा कहाँ पिस गया है। सुबह खा रहा है तो शाम के लिए कुछ नहीं है, शाम को खा रहा है तो सुबह के लिए घर खाली है। रमज़ान का मुबारक महीना, रमज़ान का मुबारक महीना है और इन सारे हालात को देख के लग रहा है कि अल्लाह ताला यकीनन मुसलमानों से रूठ चुका है। हमारे पास वक्त है, हम अल्लाह ताला से तौबा करें। जो ज़िंदगी थी वो गुज़र चुकी, उसके ऊपर सच्चे दिल से तौबा करो। गुनाह के जो आलात और जो अहवाल हैं उनको छोड़ दो, अल्लाह ताला तुम्हें मुआफ़ करके सारे के सारे हालात बदल सकते हैं। वो हालात बदलने पर कादिर है, वो तो एक कुन कहता है, वो तो कुन कहने का भी मोहताज नहीं है। उसने मुझे और आपको समझाने के लिए रखा हुआ है कि मैं जब हालात को बदलना चाहता हूँ तो मैं एक लफ्ज़ कुन कहता हूँ तो सारे के सारे अहवाल और हालात ख़ुद बदल जाते हैं। वो इनका मोहताज नहीं है। रमज़ान का आगाज़ है, रमज़ान की इब्तिदा है। गुज़िश्ता ज़िंदगी जो जैसी गुजरी है अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगो, जो ज़िंदगी बाकी है उससे आहद करो, उससे वादा करो या अल्लाह जो ज़िंदगी बाकी है कभी भी तेरी नाफरमानी नहीं करेंगे। इससे आगे क्या चाहते हो, इससे आगे हम चाहते क्या है कि आज़ाब हमारे दरवाज़ों के ऊपर दस्तक देकर चला गया। वो तो उसने अब एक दफ़ा हमें मुतनब्बे किया, उसने एक दफ़ा हमको तंबीह किया कि पाकिस्तान वालों बाज़ आ जाओ, पाकिस्तान वालों बाज आ जाओ। वगरना अल्लाह ताला फरमाते हैं कि समंदर हर रोज़ मुझसे पूछता है या अल्लाह इजाज़त दे कि हम चढ़ जाएं। फरिश्ते हर रोज़ हाथ बांधे खड़े होते हैं या अल्लाह ये बंदे तेरी नाफरमानी कर रहे हैं, एक दफ़ा इजाज़त दे हम चीख मारे इनके सीने फट जाएं। ज़मीन इजाज़त मांगती है कि या अल्लाह एक दफ़ा इजाज़त दे दे हम हरकत करें, मैं हरकत करूं ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर ले जाऊं। आसमान हर रोज़ इजाज़त मांगता है या अल्लाह एक दफ़ा इजाज़त दे दे हम ऊपर से कोलों की बारिश करें, ऊपर से आग बरसाएं और इनको जला कर राख कर दें। अल्लाह ताला का एक ही जवाब होता है, अगर तो ये तुम्हारे बंदे और तुम्हारी मखलूक है तो तुम्हें इजाज़त है इनको खाक कर दो, इनको राख कर दो, और अगर मेरे बंदे हैं तो मैं इनके तौबा के इंतज़ार में, अगर ये मेरे बंदे हैं तो मैं इनकी तौबा के इंतज़ार में हूँ। आज ना सही तो कल सही, कल ना सही तो परसों सही, परसों ना सही तो ज़िंदगी के अंदर कभी तो ये बंदा मेरे पास आएगा, ये मुझे हमेशा अपने इस्तिक़बाल के अंदर खड़ा हुआ पाएगा। मैं कभी भी इसको नहीं दुदकारूँगा, मैं कभी भी इसको नहीं निकालूँगा, मैं कभी भी इसको ताना नहीं दूँगा कि आज 70 साल के बाद तुझे मेरी याद आई है। तो हम अल्लाह ताला से तौबा करें, हम अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगें। और आखिरी बात, अल्लाह ताला से मुआफ़ी और अल्लाह ताला की नाराज़गी को ख़त्म करने का सबसे आसान और मुख्तसर सा वजीफ़ा और अमल क्या है,
अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया इन्ना सदक़त लतुत्फी गज़ब रब व तदफ़ा उम्मीद तसू, सदका अल्लाह ताला की नाराज़गी को ख़त्म करते, सदका अल्लाह ताला की नाराज़गी को ख़त्म करता है और बुरी मौत से बचाता है। सदका बहुत खूबसूरत अमल है और हालात भी ऐसे हैं कि गरीब तो गरीब, मुतवस्सित तबके को भी इस चीज़ की ज़रूरत है। तो आज ही आप सबसे पहले अल्लाह ताला से तौबा करें, मुआफ़ी मांगें, इस्तिगफार करें और उसकी नाराज़गी को दूर करने का जो ज़रिया और सबब है, हम सदक़े के ज़रिए से उसकी नाराज़गी को ख़त्म कर सकते हैं। हमने इन अय्याम को गनीमत जान लिया तो मेरा अल्लाह मुआफ़ करने में देर नहीं लगाएगा, हालात को बदलने में देर नहीं लगाएगा। और अगर हम इसी तरह चलते रहे, अगर हमारे हालात ऐसे ही रहे, तो याद रखना अगर वो 10 सेकंड के लिए जलजला ला सकता है तो वो 10 मिनट के लिए भी लाने के ऊपर कादिर है। वो ऊपर का नीचे ले जाएगा, नीचे का ऊपर ले जाएगा, किसी को उफ़ करने के भी मोहलत नहीं मिलेगी। हमें सबसे पहले 2 रकात नमाज सलातु शुक्र पढ़नी चाहिए कि उसने सिर्फ दस्तक दी है, उसने हमें कहा कुछ नहीं है। वो अगर कह देता तो वो कादिर था। आप 2005 को याद रखें, वो भी रमज़ान ही का महीना था, उसने ऊपर का नीचे और नीचे का ऊपर ले गया था। पड़ोसी मुल्क तुर्की के अंदर आने वाला जलजला भी आप जहन में रखें, वो गाफिल नहीं है, वो कमज़ोर नहीं है, वो डरा नहीं है, वो किसी का मोहताज नहीं है, उसकी किसी के साथ रिश्तेदारी नहीं है, वो किसी के माल से मुतासिर नहीं होता, वो किसी की खूबसूरती से मुतासिर नहीं होता, वो किसी के बैंक और बैलेंस से मुतासिर नहीं होता। अगर उसके साथ दोस्ती करना चाहते हो तो एक ही सूरत है, गुज़िश्ता ज़िंदगी के ऊपर अल्लाह ताला से मुआफ़ी मांगो और जो ज़िंदगी बाकी है उससे आहद करो, उससे वादा करो कि या अल्लाह उन अहकामात पर अमल करेंगे जिनका तूने हुक्म दिया, तेरे नबी ने कहा, और उन चीज़ों से बचकर ज़िंदगी गुजारेंगे जिनसे मना तूने किया, तेरे नबी ने किया। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला अमल करने की तौफीक अता फरमा।